आधी लिखूंगा मगर हर एक बात लिख दूंगा, आधी लिखूंगा मगर हर एक बात लिख दूंगा। आप गालियां मत देना मुझे मेरी पीठ के पीछे, उठा ली कलम तो आपकी औकात लिख दूंगा। पहले तो चांद से उस चेहरे को यूं पकड़ा मैंने, कमरे में बंद कर दी, फिर सारे सितारों को पकड़ा उन्हें छोड़ दिया, और जो कहा करती थी शक्ल देखी है अपनी, जो कहा करती थी शक्ल देखी है अपनी, दिमाग माया फिर मैंने उसको भी छोड़ दिया। और अब तो मशहूर हो गया है ये रकीब, मैं हूं उसका दूसरा, और अब तो मशहूर हो गया है ये रकीब, चर्चे हर जुबान पे, अब तो मशहूर हो गया है ये रकीब, चर्चे जुबान पे है। उसने उठाया अपना सर और दीवार पे फोड़ दिया, मैंने बेजुबान को काटता बंद आंखों से वो कसा ही देखा है। माफ कीजिए जनाब, जानवर तो बहुत देखे होंगे आपने सड़कों पे घूमते हुए, मगर गंदी नजरों से शिकार करता मैंने घर पे वो भाई देखा है। उठाकर कलम, निकाल कर स्याही, लगा के हाथ, उठाकर कलम, निकाल कर स्याही, लगा के हाथ, उस पे एक लांछन लगा दिया मैंने, और शब्दों को पैदा करने में जरा सी देरी क्या की मेरी कलम ने, उसको बांझन बता दिया मैंने। बदतमीजियां बड़ी पसंद है, इश्क मोहब्बत में नहीं लिख पाता हूं, थोड़ा सा भी बच्चा हूं तो, एक फिर भी इश्क मोहब्बत पे दो लिखी थी, बहुत टाइम हो गया उसको, मैं आपको सुनाता हूं, सुनिएगा गौर फरमाइए कि कैसा है। कि आज फिर से तुम्हारी आंखों में डूब जाने को मन करता है, आज फिर से तुम्हारी आंखों में डूब जाने को मन करता है, मगर कहां मैं एक तैराक अच्छा, आज फिर से तुम्हारी आंखों में डूब जाने को मन करता है, मगर कहां मैं तैराक अच्छा। माफ कीजिए मोहतरमा, अभी मैं इश्क में नहीं आ सकता, क्योंकि अभी तो मैं खुद बच्चा हूं। लिखा कि ये नदिया, ये किनारा, ये पत्थर का इशारा, ये नदिया, ये किनारा, ये पत्थर का इशारा, और अगर तुम्हें लगता है कि आंसू ही मोहब्बत है, तो चलो आज पूरा दरिया तुम्हारा। पहले तो जमीन पे एक पलंग की तस्वीर बनाई गई, पहले तो जमीन पे एक पलंग की तस्वीर बनाई गई, फिर एक भूखी आत्मा बिछा के चादर वहां सुलाई गई, शायद नहीं मगर हां, शायद नहीं मगर हां, एक गरीब की बच्ची थी वो, तभी शायद मिट्टी से लिपटे एक रोटी के टुकड़े के लिए क्या खूब रुलाई गई। शक्ल से खूबसूरत नहीं है, हां थोड़ी सी अनपढ़ है, शक्ल से खूबसूरत नहीं है, थोड़ी सी अनपढ़ है, मगर उसकी दर्द को भी आह होती है, मगर उसकी दर्द को भी आह होती है। आपके पास होंगी तमाम औरतें बिस्तर के, मगर जब मैं रोता हूं मेरे पास मेरी मां होती है। उतर गया लिबास तो मोहब्बत मोहब्बत ना रही, उतर गया लिबास तो वो मोहब्बत मोहब्बत ना रही, जनाब मोह तो रहा मगर वो बात ना रही। माना चूल्हे पे जलती रोटियां मेरी माँ की उंगलियों को जलाया करती है, माना चूल्हे पे जलती रोटियां मेरी माँ की उंगलियों को जलाया करती है, मगर कमबख्त इकलौती औरत है वो जमाने में, जो अपनी जली हुई उंगलियों से भी बच्चों की भूख को मिटाया करती है। इसके आगे की लाइन लिखी थी भाई के लिए, इसके आगे की लाइन है भाई के लिए जिसने बदतमीजी से बात करी, कदर नहीं कर रहा था, तो लिखा था कि चूल्हे पे जलने के बाद चार रोटियां कुछ यूं खाक हो गई, चूल्हे पे जलने के बाद चार रोटियां कुछ यूं खाक हो गई, कमबख्तों मां के बारे में याद भी तब आया जब मरने के बाद उसकी मिट्टी भी राख हो गई। एक शब्द है लव बाइट, और एक शब्द है किस, ऐसे बुरी नजरों से मत देखो सर हमने बनाया है,
मेरे पर मत देखो, शक हो जाएगा तुम्हें। मना करती थी लाइक मुझे चुपती है लाइक एटलीस्ट। तो उसके ऊपर लिखा एक लव बाइट के ऊपर लिखा था, एक किसके ऊपर लिखा था, किसके ऊपर पहली लाइन यू थी कि हमने सुना है कि तुम जुबां बहुत लड़ाते हो, हमने सुना है कि तुम जुबां बहुत लड़ाते हो, हाँ मगर जुबान से। और यकीन माने मोहतरमा, ये जुबान ज्यादा दूर नहीं है तुम्हारे मकान से। और लव बाइट कि मोस्टली क्या होता है कि यहाँ पे एक सांस छोड़ी जाती है अगर मान ली। तब लिखा था उसके ऊपर कि हवाओं में बना के खिड़की, हवाओं में बना के खिड़की खोल के दरवाजे के अक्सर नीचे झांक लेता हूं मैं, हवाओं में बना के खिड़की खोल के दरवाजे के अक्सर नीचे झांक लेता हूं मैं। और सुन, जितनी मोहब्बत तूने अपनी गर्म सांसों से करी थी मुझे यहां, उससे ज्यादा तो खड़े खड़े ही हांफ लेता हूं मैं।